31/8/2017 केडी चौरंगी से लेके ये ज़ियाउद्दीन हॉस्पिटल तक गाड़ियाँ डूब गई हैं। एक गाड़ी डूब गई है, कई गाड़ियाँ डूब गई हैं और ये हाल है इस वक्त करंट रोड की। इवन स्कूल्स के अंदर भी पानी आ चुका है। परेशान लोग, नो हेल्प। अल्लाह रहम करे। ये कोई पुरानी वीडियो नहीं है, अभी कराची का मंजर है। सुबह 8:30 बजे 31 अगस्त द न्यू ग्रीन लाइन ट्रैक नियर केडी चौरंगी। ये आप देख सकते हैं हालत, लोग किस तरह जान बचा के ऊपर जा रहे हैं। बसेस की हालत देखें, आधी आधी डूबी हुई हैं बसेस। ये देखें आप, ये देखें नाज़रीन, ये देखें, ये आगे हालत देखें आप, हाई एस की हालत देखें आगे, रिक्शा हाई एस, ये देखें कितनी बड़ी बड़ी बसेस पूरी डूबी हुई हैं। ये मेन नॉर्थ नाज़िमाबाद की मेन जगह है और यहाँ पे ग्रीन लाइन ट्रैक बन रहा है। ये आप देख सकते हैं क्या हालत हुई हुई है। ये आप देखें, ये देखें कैसे बस जा रही है। ये देखें, आंटी गवर्नमेंट ने बिल्कुल सही कहा था।